एलजी कंपनी का डबल डोर का फ्रिज है नॉर्मल। इसमें गैस लीक है और इसका सेंसर भी खराब है। तो इसके चेक करेंगे पहले। वैसे जो कस्टमर ने बताया उस हिसाब से तो सेंसर और गैस दोनों मुझे लग रही है, बट के देखना पड़ेगा। इन वॉल से और ये सक्शन पाइप से दोनों तरीके दोनों जगह से गैस लीक थी। तो पहले इसको ग्रीसिंग करेंगे, फिर उसका सेंसर डालेंगे, उसको गैस डालेंगे। ग्रीसिंग हो गई है, लीकेज चेक कर लिया, गैस डाल रहे हैं और सेंसर हमने मार दिया। सेंसर लड़का लाने गया हुआ, जब तक मैं गैस डालूंगा जब तक सेंसर आ जाएगा। इसको फटाफट फिनिश करके फिर सेंसर डालेंगे। काम होते होते सेंसर भी आ गया अपने पास किया। ये पुराना सेंसर है और ये जो पैक है वो नया सेंसर है। इसको अच्छे से फिक्स कर दिया हमने। तो उसके बाद बढ़िया से कूलिंग कर रहा है अपना फ्रिज। तो इसी तरह वीडियो देखने के लिए फॉलो कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं।